Repair work on landslide affected areas along the road and railway is progressing at a rapid pace. General Manager of Northeast Frontier Railways, Chetan Kumar Srivastava, visited the landslide prone section of the Lumbding-Badarpur line today. Speaking to the media, he stated that train services are likely to be resumed from Sunday. स्थिति क्या है? अभी स्थिति यह है कि हमारे यहाँ से लमडिंग से बदरपुर जो हिल सेक्शन में लाइन जाता है, इस लाइन के थ्रू ही आगे का ट्रैफिक सिलचर साइड जाता है, अगरतला साइड जाता है और आइजॉल साइड जाता है। तो अभी हमारे लमडिंग बदरपुर सेक्शन में जटिंगा लमपुर स्टेशन जहाँ हम हैं यहाँ पे, वहाँ पे एक लैंडस्लाइड आ गया है, हिल का स्लाइडिंग हुआ है, वो ट्रैक पे आ गया है। उसकी वजह से ट्रैक ऑब्स्ट्रक्टेड है, पूरा रूट बंद है। तो जो 3 स्टेट्स हैं, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, वहाँ का भी रेल लिंक बंद है फ्रॉम गुवाहाटी साइड। तो कब तक इसे रेस्क्यू हो सकता है? इसमें बहुत मैसिव लैंडस्लाइड हुआ है। 50,000 क्यूबिक मीटर ऑफ अर्थ हैज बीन डिस्प्लेस्ड। हमारे लोग अराउंड 100 बिटवीन 50 to 100 मीटर्स लेंथ में अराउंड 50,000 क्यूबिक मीटर ऑफ अर्थ डिस्प्लेस हुआ है। हिल शिफ्ट हुआ है, रोड्स, यहाँ जो पुरानी रोड थी, रोड ट्रैफिक थी, वो भी शिफ्ट हुआ है। तो अभी हमारे साइट पे करीब 10 बुलडोजर काम कर रहे हैं, एक्सकेवेटर काम कर रहे हैं। रात तक ये करीब 20 हो जाएंगे। बिल्कुल वॉर फुटिंग पे काम चल रहा है। हम चाह रहे हैं कि अगले हफ्ते ना जाए, इसी हफ्ते संडे तक हम ट्रेन ट्रैफिक रिस्टोर कर दें। थैंक यू। थैंक यू।